हम बना रहे हैं डिफरेंट टाइप ऑफ डेकोरेशन की थिंग्स, वो भी इस तरह की प्ले के साथ। हम लोग सबसे पहले बनाएंगे डोनट। डोनट के लिए हमें चाहिए राउंड शेप का बॉल। इसको हम लोग इस तरह से राउंड करके प्रेस करेंगे, फिर बीच में सुराख करेंगे। सुराख कर लिया। अब हम बनाएंगे स्प्रिंकल्स को डेकोरेट करने के लिए। कुछ इस तरह से बनाएंगे हम सीधे सीधे, और कुछ राउंड शेप से बनाएंगे। फिर हम इसको डेकोरेट करना शुरू कर देंगे। डेकोरेट हो गया और ये तैयार है। मैंने इसमें एक स्किन कलर का और एक वाइट कलर का भी बनाया है। दीज आर लुकिंग टू मच गुड। बनाने लगे हैं कीचेन। उसके लिए हमें चाहिए राउंड शेप का इस तरह का कुछ। उसके ऊपर हम लगाएंगे इस तरह से ब्लैक करके ना इसकी आईब्रोज बनाएंगे कुछ इस तरह से, और एक इधर लगाएंगे, एक इस साइड पर लगाएंगे, दो साइड पर। मैंने इसकी आईब्रोज के साथ एक डॉट भी लगाया बीच में ब्लैक इसकी आईज के लिए। हमें उसके लिए एक वाइट कलर का छोटा सा बॉल बना के ना इस तरह से वाइट का इसकी आंख के बीच में रखेंगे यूज करके ना, ताकि ये इमोजी रियल लगे। इसको हम हल्का सा प्रेस आउट करेंगे तो वही कुछ इस तरह से बन जाएगा। इसकी एक आंख बना लिए, एक आंख कुछ इस तरह की बनाएंगे जिससे ऐसे लगे ये आंख मार। हम कुछ इस तरह से लगा देंगे और इसके ऊपर हम लोग लगा देंगे इस तरह। ये फिर कुछ इस तरह लगेगा। अब हम बनाएंगे इसका हैप्पी फेस। आइस बनाने के बाद हम लगाएंगे हैप्पी फेस, जिस तरह से मैंने बना के लगा दिया इस पर। फिर इसको हम रख देंगे ड्राई होने के लिए ऑलमोस्ट 5 to 4 मिनट्स। इसमें किचन डाल लिया तो ये हमारा किचन रेडी है। ओके, दिस इज लुकिंग टू प्रिटी। सैंडल्स हम बनाएंगे ग्रीन कलर की। इसके लिए हम लेंगे थोड़ी सी स्लाइम, इस तरह की शेप में लगा के उसको हम प्रेस करेंगे, और हम इतना सा पीस लेके लंबे साइज में प्रेस करके इसके ऊपर लगाने वाली साइड में ये हमारा बन जाएगी सैंडल। वाव, मैंने इसका अगला भी बना दिया है, तो हमारे सैंडल्स तो तैयार हो गए। माई डॉल कैन वेयर दीज। मैंने और भी बनाए हैं। ये मैंने एक वाइट कलर में सैंडल्स बनाए हैं और ग्रीन में। आप चाहें तो कौन से भी कलर के बना सकते हैं। परफेक्ट। लगे हैं ब्रेसलेट। उसके लिए हम लेंगे ग्रीन कलर। ग्रीन कलर से हम लोग अच्छे तरीके से इसको लंबे रुख में इस तरह से ना रोल कर लेंगे। बीच में थोड़ी सी जगह छोड़ के इसकी साइड्स पे लगाना शुरू कर देंगे। मैंने इसके साइडों पे बॉल्स लगा लिए। अब हम बनाएंगे फ्लावर इसके बीच में लगाने के लिए। उसके लिए हम पहले एक डॉट बना के इसके बीच में लगाएंगे इस तरह से, थोड़ा छोटा एंड से। फिर हम लोग इसके राउंड शेप बारीक से छोटे छोटे राउंड शेप कट करके इस तरह से प्रेस करके इसके साइडों पे लगाना शुरू कर देंगे। इसके साइड्स को हम अच्छे तरीके से कवर कर लेंगे इन छोटे छोटे
कर देंगे ताकि फ्लावर सही लगे। ये देखिए हमारा ब्रेसलेट तैयार है, कितना प्यारा लग रहा है ये। इस तरह का मैंने एक और भी बनाया है पिंक कलर में, दोनों बहुत प्यारे लगे हमें दोनों। हम बनाने लगे हैं फ्लावर। फ्लावर के लिए हम लेंगे पर्पल कलर। पर्पल कलर से हम लोग इतनी सी क्ले लेके स्ट्रेट कर देंगे इसको इस तरह से। और हम लेंगे राउंड शेप। राउंड शेप को हम लोग यूँ प्रेस करके इसकी लीफ इसका बॉर्डर्स बनाना शुरू कर देंगे। हम लोग कुछ इस तरह से इसको फोल्ड करना शुरू कर देंगे। फिर हम लोग इसकी साइड्स को अच्छे तरीके से ना कर लेंगे। हम लोग और राउंड्स बनाएंगे, हम लोग और राउंड्स बनाएंगे और इसको अच्छे तरीके से कवर कर लेंगे। ये देखिए, ये हमारा फ्लावर रेडी हो गया है साइडों से। हम लोग इसको थोड़ा सा यूज करके थोड़ा सा लीफ वाली डिज़ाइन बनाएंगे और इसके ऊपर हम लोग इसको फिर हम लोग इस तरह करके इस पर लगा देंगे। लुक एट दिस, माई फ्लावर इज रेडी। इट्स लुक टू प्रिटी। है क्यूट सा मिनी हाउस। उसके लिए हम लेंगे पर्पल कलर की क्ले। उसको हम लोग इस तरह से मूव करके इसको इस तरह कर लेंगे राउंड शेप करके। फिर हम बनाएंगे उसकी साइड्स बनाएंगे हम पिंक कलर से। हम लोग पिंक कलर का पीस लेकर उसकी साइड्स बनाएंगे। हाउस के बाउल्स बना रहे हैं। मैंने हाफ पिंक से बनाया और हाफ ग्रीन से। अब हम बनाएंगे उसका ऊपर वाली छत। उसके लिए हम लेंगे ब्लू कलर। के लिए लेंगे ब्लू कलर से इसको हम स्क्वायर शेप में, रेक्टेंगल शेप में ब्लू कलर लेंगे। ये देखिए हमारा हाउस रेडी है। इट्स टू गुड।